हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू हेलो गाइस, वेलकम बैक। आपकी बात सही है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। मतलब हेडिल के पास अपना बिल जमा करने के लिए, जो कि देखिए आज हेडिल बंद है, वहाँ पे लाख लगा हुआ है। और मैं फिर आज आप हमारे आगे पीछे सब चारों तरफ देख सकते हैं, पूरा झाड़ी झाल है। आज मैं पहली बार हाईवे पर आ करके जो कि वीडियो बना रहा हूँ। क्या बात कर? और वीडियो शूट करके अभी मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी, हमारी लाइब्रेरी जो कि वहाँ पे है। और जो है बहुत लोग मुझे मतलब पूछ रहे हैं, और मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मेरी लाइब्रेरी वहाँ पे अभी मैं जाऊँगा, उसके बाद एक आध 4-2 घंटे मैं पढ़ाई करूँगा। उसके बाद सभी बाइक करने मुझे देख रहे हैं। तो आप कहाँ से है, कमेंट बॉक्स में अपना नाम जरूर बताइए। अकेले अपने वीडियो शूट करने के लिए, जो कि वहाँ पे हेडिल के पास में वीडियो शूट हो रहा है। हाँ गाइस, अगर एजुकेशन की बात की जाए तो अभी मैं 12 में हूँ और मैं अम्बेडकर नगर के छोटे से गाँव में रहता हूँ। तो गाइस फिर मिलते हैं आप सभी से अगले नेक्स्ट ब्लॉग में।